يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ وَشِفَاءٌ لِّمَا فِي الصُّدُورِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير الحمد لله آج سورہ ہود کا آخری لیسن ہے آیت نمبر 110 سے 123 تک اور اس میں ٹوٹل 123 آیات ہی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِن رَّبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ وَلَقَدْ اور بلا شبہ اور یقیناً اور البتہ تحقیق آتَيْنَا ہم نے دی موسیٰ علیہ السلام کو الکتاب کتاب فاختلفہ پھر اختلاف کیا گیا فی ہی اس میں ولولا اور اگر نہ ہوتی کلمتن ایک بات وہ بات سبقت جو پہلے ہو چکی میں ربک تیرے رب کی طرف سے لقوزیا بینہم البتہ فیصلہ کر دیا جاتا ان کے درمیان ضرور فیصلہ کر دیا جاتا ان کے درمیان وَإِنَّهُمْ اور بے شک وہ لفی شکن یقیناً شک میں ہیں منہو اس سے مریب بے چین کر دینے والے شک میں سخت قسم کے شک میں ہیں اس کے بارے میں یعنی یہ جو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کتاب دی ہے اس میں لوگوں نے اختلاف کیا. ظاہر ہے جب کتاب نازل ہوئی اس وقت تو اس میں کوئی اختلاف نہیں تھا, وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ لوگوں کو اس میں شک بھی ہو گیا, جیسا کہ ظاہر ہے جس کے دل میں صحیح یقینی اور پختہ ایمان نہیں ہوگا تو اس میں شک تو کریں گے. فاختلف فیہ ولولا کلمۃن سبقت من ربک اور اگر نہ ہوتی پہلے سے ہی آپ کے رب کی طرف سے ایک بات صادر نہ ہو گئی ہوتی تو یقیناً ان کا فیصلہ کر دیا جاتا, کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی سے ان کے لیے عذاب کا ایک وقت مقرر کیا ہوا نہ ہوتا تو وہ انہیں فوراً ہلاک کر دیتا. یعنی کہ اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہ فوراً کسی کو پکڑ لیتا ہے, اللہ تعالیٰ انسانوں کو مہلت دیتا ہے, پہلے سے ہی اس ان کے لیے ایک مقررہ وقت لکھا ہوا ہوتا ہے, ورنہ اگر ایسا نہ ہوتا تو اللہ تعالیٰ یقیناً ان کے بارے میں ان کو عذاب دے دیا جاتا. تو انہیں تو اس میں سخت قسم کا شبہ ہے, بے چین کر دینے والا انہیں اس میں شبہ ہے. وَإِنَّ كُلَّ لَمَّا اور بے شک ہر ایک کو اس وقت وَإِنَّ اور بے شک كُلًّا ہر ایک کو لَمَّا اس وقت یعنی لَيُوَفِّيَنَّ ہم ضرور پورا پورا وہ بدلہ دے گا, یعنی قیامت میں آخرت میں جب حساب ہوگا تو یقیناً ان میں سے ہر ایک جب اس کے سامنے پیش کیا جائے گا تو لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ تو البتہ ضرور وہ پورا پورا دے گا انہیں تیرا رب اعمالہم ان کے اعمال کا بدلہ. اِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ بے شک وہ جو وہ کر رہے ہیں ان سے وہ باخبر ہے. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہر ایک کا حساب چکا دے گا. دنیا میں تو ایسا ہوتا ہے نا کہ کبھی کوئی شخص بے بس ہوتا ہے, مجبور ہوتا ہے, لیکن آخرت میں اللہ جو سب کچھ دیکھ رہا ہے, ہر چیز سے واقف ہے, ہر شخص کو پورا پورا بدلہ دے گا. کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوگی, کسی کے ساتھ کوئی ظلم نہیں ہوگا.
फस्तकिम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ तसल्ली दी जा रही है, फस्तकिम आप जमे रहिए, आप साबित कदम रहिए, कमा उमिरता जैसा कि आपको हुक्म दिया गया है। वमन ताबा माका, और वो लोग भी जो आपके साथ तौबा कर चुके हैं, जिन्होंने तौबा की है आपके साथ, यानी जो आपके साथी हैं, जो मोमिन हैं, वो भी और आप भी, फस्तकिम इस्तकामत का हुक्म आपको दिया जा रहा है, इस्तकामत की तलकीन की जा रही है। वला तत्गौ, और तुम सरकशी ना करो, तुग्यान हद से भरना, बगी से रोका जा रहा है, जो अहले ईमान की एक बहुत बड़ी अखलाकी कुव्वत है और आला किरदार के लिए बहुत ज़रूरी है कि इंसान हद से तजावुज़ ना करे। दो बातें बताई जा रही हैं इस आयत में, एक क्या है, इस्तकामत, कि इस्तकामत अख्तियार करें, डटे रहें, जमे रहें। कुल आमंतु बिल्लाही सुम्मा इस्तकिम, इसने कह दिया आमंतु बिल्लाह कि मैं अल्लाह पे ईमान ले आया, फस्तकिम बस फिर इस्तकामत अख्तियार करें, जम जाए उस पर, सब्र से काम ले। और दूसरी चीज़ है सरकशी से बचना। ये जो तजावुज़ है, ये सरकशी है, जो तुग्यान जिसे कहा गया है, बग़्युन भी कहा जाता है, हद से बढ़ना, ये दुश्मन के साथ मामला करते वक्त भी जायज़ नहीं। आपने जिहाद के आदाब कहीं पढ़े होंगे कि मुसलमानों में जिहाद के आदाब क्या उनको सिखाए जाते हैं, जंग के दौरान दरख्तों को नहीं काटना, जो फलदार दरख्त हैं, बिला ज़रूरत कोई दरख्त नहीं काटा जाएगा, औरतों, बच्चों, बूढ़ों, बीमारों को कुछ नहीं कहा जाएगा। मतलब ऐसा भी कहीं कोई कौम करती है कि वो अपने दुश्मनों के साथ ऐसा सलूक करे? ये भी सरकशी है, ये भी हद से तजावुज़ है, दुश्मनों के मुकाबले में भी हद से तजावुज़ से मना किया गया है। इन्नहू बिमा तअमलून बसीर, बेशक वो जो कुछ तुम कर रहे हो वो उसको देख रहा है, तुम्हारे तमाम अमाल से वाकिफ है, तुम्हारी सारी बातों को वो खूब जानता है। वला तरकनू इलल्लज़ीना ज़लम, तरकनू होता है झुकना, फेलम नहीं है, वला तरकन और ना तुम झुको, इलल्लज़ीना उन लोगों की तरफ, ज़लमू जिन्होंने जुल्म किया, फतमस्सकुमुन नारु वरना पकड़ लेगी तुम्हें आग, छुएगी तुम्हें आग, वमा लकुम और नहीं होंगे तुम्हारे लिए, मिन दूनिल्लाही अल्लाह के सिवा, इन औलिया कोई भी दोस्त, सुम्मला तुम सरून फिर ना तुम्हें कोई मदद दी जाएगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब है, लेकिन जैसा कि पहले भी मैंने आपको बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब करके बताना उम्मत को भी मकसूद होता है। तो यहाँ ये कहा जा रहा है कि जालिमों के साथ नरमी करते हुए इनसे एक तो मदद हासिल ना करो, इनकी तरफ मत झुको, इससे इनको ये तासुर मिलेगा गोया तुम उनकी दूसरी बातों को भी जायज़ समझते हो, पसंद करते हो, और ये तुम्हारा एक बहुत बड़ा जुर्म बन जाएगा जो तुम्हें भी उनके साथ ना जहन्नम की आग का मुस्तहिक बना सकता है। इस आयत से ये भी पता चलता है कि जालिम हुक्मरानों के साथ किसी किस्म का ताल्लुक कायम नहीं करना चाहिए, किसी किस्म का कोई रब्ता नहीं रखना चाहिए। हाँ, अगर कोई मसलत की बुनियाद पे या दीनी मुनाफे जो की बुनियाद पे कोई ऐसी चीज़ अगर उनके साथ कोई ऐसा रब्ता रखना पड़े, तो ऐसी सूरत में भी दिल से नफरत रखते हुए उनसे ताल्लुक़ की इजाज़त होगी, और बाज़ा हदीस से भी इस बात की पता चलता है। वरना फतमस्सकुम नारु वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन औलिया थुम्मा ला तुंसरून। वअकीम सलात, और नमाज कायम कीजिए, तारफ़ैन नहारी दिन के किनारों में, सिरों पर दिन के दोनों किनारों में नमाज कायम करें, वज़ुलफ़ मिन लैली और रात की कुछ घड़ियों में भी, दिन के दोनों किनारों में नमाज कायम करें और रात की कुछ घड़ियों में, रात की कुछ साथों में भी नमाज कायम करें। इन्नल हसनाती, बेशक नेकियां, युज़हिबन सय्यात, दूर कर देती हैं बुराइयों को, ज़ालिका ज़िक्रा लिज़्ज़ाकिरीन, ये नसीहत है याद रखने वालों के लिए।
दोनों सिरों से मुराद बाज कहते हैं कि सुबह की नमाज और असर की नमाज, और बाज के नज़दीक एक सिरे से मुराद फजर की और दूसरे से मुराद असर और जोहर की नमाज और रात की घड़ियों में मगरिब और ईशा की नमाज। लेकिन इमाम इब्ने कसीर का जो नज़रिया है वो मुझे ज़्यादा बेहतर लग रहा है। वो कहते हैं कि चूंकि ये आयत मेराज से पहले नाजिल हुई है और पांच नमाजें जो फ़र्ज की गई हैं वो मेराज के मौके पे नाजिल हुई हैं, इससे पहले सिर्फ दो ही नमाजें जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि फजर और जोहर असर की नमाजें दो ही थी, एक सूरज निकलने से पहले और एक ग़ुरूब आफ्ताब से पहले। और रात के पिछले पहर में जो नमाज है उससे मुराद है नमाज तहज्जुद। फिर तहज्जुद की नमाज उम्मत से तो माफ़ कर दी गई और सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे फ़र्ज थी और बाद में आपसे भी उसे साकित कर दिया। तो नमाज कायम करें दिन के दोनों किनारों में और कुछ रात की घड़ियों में भी, क्योंकि नेकियां जो हैं वो बुराइयों को दूर कर देती। जिस तरह अहदीस से पता चलता है कि पांच नमाजें जुमा से दूसरे जुमा तक और रमज़ान से दूसरे रमज़ान तक और पांचों नमाजों के दरमियान होने वाले जितने गुनाह हैं वो दूर हो जाते हैं। मसलन फजर के बाद जोहर तक इंसान अगर कोई छोटे मोटे सगीरा गुनाह करता है तो वो माफ़ हो जाते हैं, बशर्ते के कबीरा गुनाहों से बचा जाए। इसी तरह एक जुमे से दूसरे जुमे के दरमियान जो गुनाह इंसान से होते हैं, एक रमज़ान से दूसरे रमज़ान के दरमियान जो गुनाह होते हैं, तो नेकियां हैं जो वो बुराइयों को दूर कर देती हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस है, आपने फरमाया अगर मैं तुमसे कहूँ कि किसी के दरवाजे पर बड़ी नहर हो और वो रोज़ाना उसमें पाँच मरतबा नहाता हो तो बताओ क्या उसके बाद उसके जिस्म पे कोई मैल बचेगा। सहाबा ने अर्ज किया नहीं या रसूल अल्लाह। तो आपने फरमाया इसी तरह पांच नमाजें हैं जिनके जरिए अल्लाह गुनाहों को मिटा देता है। इन्नल हसनाती युज़हिबन सय्यात, इसलिए हमें नेकियां करने में सबकत करनी चाहिए, जिक्र अज़कार अल्लाह का करते रहना चाहिए, सुभान अल्लाह कहना, अल्हम्दुलिल्लाह कहना, अल्लाहु अकबर कहना, अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ना, ये चीज़ें ये छोटे छोटे जो अज़कार हम करते हैं ये भी नेक इंसान की गुनाहों को दूर कर देते हैं। बस फिर और सब्र कीजिए, फ़इन्नल्लाह ला युज़ीउ अज्रल मुहसिनीन, बेशक अल्लाह ताला नहीं ज़ाया करता अजर मुहसिनीन का। जैसा कि आपको पता है कि सूरत मक्की है और मक्की सूरतों में सब्र की तलकीन है, बार बार सब्र की तलकीन। जिहाद भी फ़र्ज नहीं हुआ था, मुसलमानों को मुकाबला करने की भी इजाज़त नहीं थी, बस सब्र करें। फलौला काना मिन अल-क़ुरून मिन क़ब्लिकुम उलू बक़ियतन यनहौन अनिल फसाद फिल अर्ज, फिर क्यों ना हुए इन उम्मतों में से, मिन अल-क़ुरून क़र्न की जमा क़ुरून, उम्मतों में से, फलौला तो क्यों ना हुए, मिन अल-क़ुरून उम्मतों में से, मिन क़ब्लिकुम जो तुमसे पहली थी, उलू बकियत कुछ लोग भलाई वाले, कुछ साहिब खैर। बकियतन का मतलब होता है नेकी का बाकी होना, जिनके अंदर नेकी मौजूद हो, खैर मौजूद हो, ऐसे अहले खैर लोग क्यों ना हुए तुमसे पहले जमाने के लोगों में से। यनहौना अनिल फसाद फिलर्स, जो जमीन में फसाद फैलाने से रोकते, नहा यन हो होता है रोकना, जैसे नहीं अनिल मुनकर करते, जो बुराई से लोगों को रोकते, इल्ला कलीलम मिम्मन अंजैना, मगर थोड़े ही उन लोगों से जिन्हें हमने निजात दी थी, मिम्मन उनमें से, अंजैना जिन्हें हमने निजात दी थी, सिवाय उन चंद के कोई लोग ऐसे ना हुए। वत्तबअ अल्लज़ीन ज़लमू, और पीछे लगे रहे वो लोग जिन्होंने जुल्म किया था। जालिम लोग तो इसी चीज़ के पीछे लगे रहे, किस चीज़ के, मा उत्रिफू फी ही, उस चीज़ के पीछे जिसमें उनको आसूदगी दी गई थी। वकानू मुजरिमीन, वो और वो मुजरिम थे, यानी ये जालिम अपने जुल्म पर कायम रहे और अपनी मदहोशियों में मस्त रहे, ऐशो इशरत में पड़े रहे, हत्ता के अजाब ने उन्हें आ लिया।
वमा काना रब्बु का, और नहीं है आपका रब लियुहलिकल कुरा कि वो हलाक करे बस्तियों को, आपका रब बस्तियों को हलाक करने वाला नहीं है, बिजुल्म जुल्म के साथ, वा अहलुहा मुस्लिहून और उसके रहने वाले इस्लाह करने वाले हूँ। अल्लाह जालिम नहीं है, वो बिला वजह किसी पे जुल्म नहीं करता। वलौ शाअ रब्बुका लजअलन्नासा उम्मतन वाहिदतन, और अगर चाहता आपका रब तो कर देता लोगों को एक ही जमात। अच्छा, ये पिछली जो आयत है पहले इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं कि तेरा रब बस्तियों को हलाक नहीं करने वाला जुल्म के साथ और उसके रहने वाले इस्लाह करने वाले, यानी अमरे बिल मारूफ और नहिए अनिल मुनकर पर अगर लोग पारबंद होंगे तो अल्लाह ताला बिला वजह किसी कौम को हलाक नहीं करता। अल्लाह बिला वजह किसी कौम पे अजाब नाजिल नहीं करता। अजाब नाजिल करने के लिए एक बात तो ये है कि वो कौम जब अमरे बिल मारूफ और नहिए अनिल मुनकर छोड़ देती है और उसके अंदर से अहले खैर ख़त्म हो जाते हैं, भलाई का हुक्म देने वाले और बुराई से रोकने वाले लोग अपना फरीजा छोड़ देते हैं तो अल्लाह ताला कौमों को अजाब में मुब्तला कर देता है। कौमों की तबाही का असल सबब यहाँ बताया गया है कि अगर पिछली कौमों में भी देखें कि जब उनमें जितनी भी कौमें तबाह हुई उनमें से सबसे बड़ी बात ये थी, जिस चीज़ ने उन्हें गिराया वो ये थी कि जब अल्लाह ने उन्हें अपनी नेमतों से सरफराज किया तो वो खुशहाली के नशे में मस्त हो गए और उन्होंने इज्तमाही तौर पे उनके अंदर एक बिगाड़ पैदा हो गया और कोई बहुत कम लोग ऐसे निकले जो लोगों को बुराई से रोकने वाले। दो तीन बातें जहन में रखनी चाहिए। एक तो हर वक्त एक जगह कुरान में और भी आता है, वला तकुम मिनकुम उम्मतुन यदउना इलल खैर, तुम में हर वक्त एक ऐसी जमात ज़रूर मौजूद होनी चाहिए जो भलाई का हुक्म दे और बुराई से रोके। और दूसरी बात ये कि जो जो लोग इन उन लोगों की तबलीग के नतीजे में, उन लोगों को उन लोगों की इस अमर बिल मारूफ के नतीजे में जो लोग इस बात पे लब्बैक कहने वाले हों हक बात पे, उनकी तादाद किस हद तक है ये भी देखा जाएगा कि कितना वो लोग इन भलाई की दावत देने वाले लोगों को बर्दाश्त करते हैं, क्योंकि बहुत कम होता है कि लोग इन लोगों के दीन की तरफ बुलाने वालों की बात पे लब्बैक कहें, बहुत आटे में नमक के बराबर लोगों की तादाद। और फिर ये कि जब इन लोगों की जो अल्लाह के दीन की तरफ लोगों को बुला रहे होते हैं, जब इनकी आवाज पे लब्बैक नहीं की जाती तो फिर अल्लाह की तरफ से अजाब का फैसला हो जाता है। अल्लाह बिला वजह किसी पे को अजाब नहीं कर देता, बिला वजह अल्लाह ताला लोगों को हलाक नहीं करता। वमा काना रब्बुका लियुहलिकल कुरा लियुहलिकल कुरा बिज़ुल्मिन व अहलुहा मुस्लिहून, उसके रहने वाले अगर इस्लाह करने वाले हों तो तेरा रब क्यों उन्हें हलाक करेगा। वलौ शाअ रब्बुका लजअलन्नासा उम्मतन वाहिदतन, और अगर तेरा रब चाहता तो लोगों को एक ही उम्मत बना देता, जरूर बना देता सब लोगों को एक ही उम्मत। वला यजालूना, और वो हमेशा रहेंगे मुख्तलिफीन, ये अल्लाह ने फैसला ये कर दिया है कि लोग हमेशा इख्तलाफ करते ही रहेंगे। इल्ला मन रहिमा रब्बुक, मगर जिस पर तेरा रब रहम करे। वलिजाली का खलकहुम, और इसी के लिए उसने उनको पैदा किया है। वतम्मत कलिमतु रब्बी का, और तेरे रब की ये बात पूरी होकर रहेगी कि मैं ज़रूर भरूंगा जहन्नम को तमाम जिन्नों इनसे। अच्छा, यहाँ पे ये जो है इख्तलाफ वाली बात कि लोग इख्तलाफ करते ही रहेंगे, जैसा कि हमने पीछे गुज़िश्ता अक़वाम के जो तबाही के असबाब बयान किए गए हैं, इस पे ये एतराज़ किया जा सकता है कि इनमें तो पहले खैर अगर मौजूद नहीं थे, अगर लोग नबियों की बात नहीं मानते थे तो आखिर अल्लाह की मशीयत ही से ऐसा था ना, फिर उन कौमों का इसमें क्या कसूर। अगर अल्लाह चाहता तो अल्लाह उनको हदायत दे देता, तो
ये अक्सर ये लोग इतराज़ करते हैं, अक्सर ये लोग ऐसी बात करते हैं कि अल्लाह ने तो खुद कह दिया है कि लोग जो हैं वो इख्तलाफ करते ही रहेंगे, ऐसा नहीं होगा कि सब लोग पैगंबरों की बात मान लें, तो फिर क्यों ना अल्लाह ने उनके अंदर बहुत से अहले खैर पैदा कर दिए। तो यहाँ पे इसके जवाब में साफ साफ बता दिया गया है कि अल्लाह की मशीयत इंसान के बारे में ये है ही नहीं कि हैवानात और नबातात और ऐसी दूसरी चीजों की तरह उसको भी जबिल्ली तौर पर एक लगे बंदे रास्ते का अल्लाह ताला पाबंद बना देता जिससे हटकर वो चल ही ना सकता। अगर ये उसकी मशीयत होती तो फिर तो दावत और ईमान और नबियों का आना, किताबों का नाजिल करना, इसकी जरूरत ही नहीं थी। सारे इंसान अल्लाह मुसलमान ही पैदा करता, मोमिन ही पैदा करता और कोई काफिर होता ही ना। लेकिन अल्लाह ने तो इंसानों को उनके बारे में जो अल्लाह की मशीयत है वो ये है कि उनको इंतखाब और इख्तियार की आज़ादी दी जाए, उन्हें अपनी पसंद के मुताबिक रास्ता अख्तियार करने का उन्हें इख्तियार दिया जाए, अपनी पसंद की राहों पर चलने की उनके पास इख्तियारात हों, उनके सामने जन्नत और दोजख दोनों के रास्ते खोल दिए, फिर हर इंसान को ये मौका दिया कि वो इनमें से जिस रास्ते को चाहे अपने लिए पसंद कर सके। जैसा क्या है वो फरमाया ना, मन शाह फल युमिन व मन शाह फल यकफुर, तुम में से जो चाहे वो ईमान ले आए और जो चाहे ना लाए। तो जब वो अल्लाह इस ने इंसान को इस तरीके से पैदा ही नहीं किया कि वो एक लगे बंदे असूल के तहत चले, उसने तो इंसान को आज़ादी इंतखाब दी है और इंसान को ये इख्तियार दिया है कि वो कुफ्र ईमान में से जिसको चाहे वो खुद उस रास्ते का इंतखाब करे। अल्लाह ना जबरदस्ती खैर के रास्ते की तरफ इंसान को मोड़ता है। कोई कौम खुद अगर अपने इंतखाब से ये काम करती है कि वो बुराई का रास्ता अख्तियार कर लेती है, तो फिर अल्लाह क्यों इस उनके इस काम में मुदाखलत करे। इंसान क्यों चाहता है कि हम तो बुराई के कारखाने बनाए और ऐसे इंसान साजी के ऐसे कारखाने हमने बनाए हुए हैं कि जिससे फासिक और फाजिर इंसान बन बन के निकलते हैं, और दूसरी तरफ हम ये चाहते हैं कि अल्लाह फिर खुद बराह रास्त मुदाखलत करे और इंसानों को नेक बना के और बिगड़े हुए सांचों को ठीक करके और फिर अल्लाह ताला इंसानों को सीधा कर दे। ये ऐसी मुदाखलत अल्लाह के दस्तूर में नहीं है। लोग नेक हैं या बद हैं, दोनों किस्म के इंसान हर कौम खुद ही बनाती है, और अल्लाह ताला ने ये फरमा दिया है कि वला यजालूना मुख्तलिफीन, इंसान मुख्तलिफ रहेंगे, इल्ला मन रहिमा रब्बुक, हाँ मगर जिस पर आपके रब ने रहम किया, वाली जाली का खाला का हूँ, अल्लाह ने तो उनको ऐसा ही पैदा किया। यानी अल्लाह ने इंसानों के अंदर एक इख्तलाफ जो है कि कोई मानेगा कोई नहीं मानेगा, अल्लाह ने ऐसा ही बनाया और उनको सबको इख्तियार दिया है, इरादा दिया है। और तेरे रब की ये बात भी तो पूरी होनी है, वतम्मत कलिमतु रब्बिक, और पूरी होगी बात तेरे रब की, कौन सी वाली, लअम्ला अन्न जहन्नमा, अलबत्ता जरूर ब जरूर मैं भरूंगा। इसमें कितनी शिद्दत है ना, लामे ताकीद भी है और नूने सकीला भी है, जरूर ब जरूर मैं भरूंगा जहन्नम को किससे, मिनल जिन्नति वन्नास अजमईन, जिन्नों से और तमाम इंसानों से मैं जहन्नम के को भर के रहूंगा। यानी अल्लाह की तकदीर में ये बात लिखी हुई है कि कुछ लोग ऐसे होंगे जो जन्नत के और कुछ ऐसे होंगे जो जहन्नम के मुस्तहिक होंगे, और जन्नत और जहन्नम को इंसानों और जिन्नों से भरा जाएगा। हदीस में आता है अल्लाह ताला अल्लाह के नबी फरमाते हैं, जन्नत और दोजख आपस में झगड़ पड़ी। जन्नत ने कहा, क्या बात है कि मेरे अंदर वही लोग आएंगे जो कमजोर और माशरे के गिरे पड़े लोग होंगे। जहन्नम ने कहा, मेरे अंदर तो बड़े बड़े जाबिर और मुतकब्बर किस्म के लोग आएंगे। अल्लाह ने जन्नत से फरमाया, तू मेरी रहमत की मजहर है, तेरे जरिए से मैं जिस पर चाहूँ अपना रहम करूँ। और जहन्नम से अल्लाह ताला ने फरमाया, तू मेरे अजाब की मजहर है, तेरे जरिए से मैं जिसको चाहूँ सजा दूँ। अल्लाह ताला जन्नत और दोजख दोनों को भर देगा। जन्नत में हमेशा उसका फजल होगा, हत्ता कि अल्लाह ऐसी मखलूक भी और पैदा कर देगा जो जन्नत के बाकी ईमानदार रकबे में रहे।
यानी अगर जन्नत नहीं भी भरेगी, लोग दुनिया में ऐसे काम नहीं करेंगे कि जन्नत नहीं भर पाएगी, तो इस हदीस की रूह से अल्लाह ऐसी मखलूक पैदा कर देगा जो जन्नत के बाकी हिस्से में रहेगी, और जहन्नम तो जहन्नमियों की कसरत इतनी होगी कि उस कसरत के बावजूद जहन्नम कहेगी हल में मजीद, जहन्नम आवाज देगी पुकारेगी हल में मजीद, और भी हैं, और भी अगर हैं तो उनको भी ले आया जाए, यहाँ तक कि अल्लाह ताला उसमें अपना कदम रखेगा जिस पर जहन्नम पुकार उठेगी कत्तुन कत्तुन व इज्जत, तेरी इज्जत और जलाल की कसम ऐ रब बस बस। तो हमें अहदीस से ऐसी बहुत सारी बातें पता चलती हैं, ये सब गैब की खबरें हैं, सब अल्लाह ताला के नबी ने जो बातें हमें बताई हैं या कुरान के ज़रिए से जो बातें हमें कुछ पता चलती हैं गैब की खबरों में से, कि वो बातें हैं कि जन्नत भी और जहन्नम भी बरहक है, और जहन्नम के बारे में ये जो अल्लाह का फरमान है बहुत भारी बल है, ला अमला अन्ना जहन्नम मिनल जिन्नति वन्नास अजमईन। एक हदीस से पता चलता है कि 1,000 में से 999 लोग जहन्नम में जाएंगे उस वक्त। डरने की बात है, खौफ आता है ऐसी बातें सुन के कि हम क्या कर रहे हैं, हम कितनी कोशिश कर रहे हैं उस आग से बचने के लिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कू अंफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने आप को भी अपने घर वालों को भी जहन्नम की आग से बचाओ। हमारी कितनी कोशिशें हैं जहन्नम की आग से बचने के लिए, कितना हम अपने बच्चों को उठाते हैं नमाज के लिए, कितना हम अपने बच्चों के लिए फिक्रमंद होते हैं, कितना हम उनके लिए दुआएं करते हैं। कू अंफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने आप को भी आग से बचाओ और अपने घर वालों को भी आग से बचाओ। वो इद्दत लिल काफिरीन तो अल्लाह ताला ने कहा है, लेकिन उसी आग का एक हिस्सा उम्मत मुहम्मदिया के जहन्नमियों के लिए भी, उम्मत मुहम्मदिया के गुनाहगारों के लिए भी, और उसी हिस्से का नाम है जहन्नम। اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللہ ہمیں آگ سے بچانا۔ وقلنا قص علیک، ہر چیز کو ہم بیان کرتے ہیں، وقلنا قص علیک ہم بیان کرتے ہیں آپ پر، من انباء الرسل رسولوں کی خبروں میں سے۔ یہ انباء الرسل کا لفظ ہم نے پہلے بھی کئی دفعہ بولا ہے، رسولوں کی خبریں، جیسے حضرت نوح علیہ السلام کے جو واقعات سنائے گئے، حضرت ہود کے جو واقعات سنائے گئے، حضرت لوط کی قوم کا قصہ، حضرت شعیب علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، ان رسولوں کی جو باتیں ہیں انباء رسول، یہ ہم آپ کو بیان کر کے سناتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیوں؟ مثبتہ بہ فؤاد، ہم آپ کے دل کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، آپ کے دل کی تسکین کے لیے، آپ کے دل کی تسلی کے لیے ہم یہ رسولوں کے سب واقعات، ان کے احوال آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں۔ ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق، اور اس صورت میں بھی آپ کے پاس حق پہنچ چکا ہے، اور حق اور نصیحت اور یاد دہانی ہے ایمان والوں کے لیے۔ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ، یہ جو واقعات آئے ہیں اس صورت میں، ان کے ذریعے حق اور نصیحت کی بات ہم آپ کے پاس لے کے آئے ہیں، اور یہ ایمان والے ہی ہیں جو اس سے نصیحت حاصل کر سکتے ہیں۔ وَقُلْ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ، اور کہہ دیجئے ان لوگوں سے جو ایمان نہیں لاتے، اِعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ، تم عمل کرو اپنی جگہ پہ، اِنَّا عَامِلُونَ، اور ہم بھی ان عمل کرنے میں مصروف ہیں، ہم اپنی جگہ پہ عمل کر رہے ہیں، تم اپنی جگہ پہ عمل کیے جاؤ۔ وَانْتَظِرُونَ، اور تم بھی انتظار کرو، اِنَّا مُنْتَظِرُونَ، بے شک ہم بھی انتظار کرنے والے ہیں۔ وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کا غیب، یعنی سب غیب کی خبریں ہیں اللہ کے پاس۔ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ،
और उसी की तरफ लौटाए जाते हैं काम सब के सब। फाबुदहू, तो आप इबादत करें उसी की। वतवक्कल अलैही, और भरोसा करें उसी पर। वमा रब्बुका बिगाफिलिन अम्मा तअमलून, और नहीं है आपका रब गाफिल उससे जो तुम अमल करते हो। नियन करीब तुम्हें पता चल जाएगा कि अच्छा अंजाम किसका है, और ये भी पता चल जाएगा कि जालिम लोग कभी भी कामयाब नहीं होंगे। चुनाचे ये वादा जल्द ही पूरा हुआ और अल्लाह ने मुसलमानों को गलबा अता फरमा दिया और पूरा जज़ीरतुल अरब इस्लाम के ज़ेर नगीन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहा जा रहा है व तवक्कल अलैही, आप भरोसा रखें अपने रब पे, क्योंकि पीछे ये बात हुई थी ना कि इख्तलाफ तो होगा, ये नहीं हो सकता कि सारे के सारे लोग ईमान लें, कुछ लोग मानेंगे कुछ लोग नहीं मानेंगे। बस आप अपने रब पे भरोसा रखें, क्योंकि आपका रब हर चीज़ देख रहा है, वो किसी चीज़ से भी गाफिल नहीं। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك। कुछ अल्फाज हैं इनको देख लेते हैं, मैं बल्कि देख रही हूँ कि ये अल्फाज बार बार वही आ रहे हैं, अब बहुत रेपिटिशन है। और आगे हम इंशाल्लाह कल से सूरह यूसुफ शुरू करने वाले हैं। सूरह यूसुफ में थोड़ी सी ज़ाहिर है तफसील भी ज़्यादा होगी, तो ये अल्फाज मैं अब आपको नहीं साथ इसकी वजाहत किया करूँगी। अगर आपको लगा कि इससे हमें फ़ायदा हो रहा था, ये होने चाहिए, तो फिर इंशाल्लाह सूरह यूसुफ के बाद दोबारा शुरू कर लेंगे। तो बस आज के बाद कल से ये अल्फाज की वजाहत नहीं होगी। आप देखें इनमें से कोई भी लफ्ज़ नहीं ऐसा सिवाय एक के, वला तरकनू के अलावा, ये सब अल्फाज पहले हम कर चुके हैं। ये कि पहला लफ्ज़ है फ़ख्तलिफा, फिर इख्तलाफ किया गया, ये पैसिव वाइज है, इख्तलाफा यख्तलिफु इख्तलाफुन इख्तलाफ करना। लकुजिया, अलबत्ता फैसला कर दिया जाएगा, ज़रूर फैसला कर दिया जाएगा। क़ज़ा यक़ज़ी क़ज़ाउन, फैसला करना, ये भी हो चुका है। फ़स्तक़िम फ़ेल अमर है, आप साबित कदम रहें। इस्तक़ामा यस्तक़ीमु इस्तक़ामुन, साबित कदम रहना। ला तातगौ, तुम हद से ना बढ़ो। तगा यतगी तुग़यानुन, हद से भरना। वला तरकनू, और तुम ना झुको। राकिना यरकनू रुकूनन, होता है किसी की तरफ झुकना। वला तरकनू, और ना तुम झुको। पता मस्सकुम, पस छू लेगी तुम्हें, पकड़ लेगी। मस्सा या मुसु मस्सुन, छूना टच करना। युज हिबना, वो दूर कर देती हैं। अजहबा युज हिबु इजहाबुन, दूर कर देना, टेक अवे। ला युजीउ, नहीं वो ज़ाया करता। अजा युजीउ इजातुन, ज़ाया करना। अनजई ना, हमने निजात दी। वी सेव्ड, अनजा युनजी इंजाउन, निजात देना। उतरीफू, ये पैसिव वाइज है, वो आसूदा कर दिए गए, आसूदगी दिए गए। अतरफा युतरीफू इतराफुन, आसूदगी देना। ला यजालूना, वो जायल नहीं होंगे। जाला यजालू जवालुन, होता है जायल होना। तो ला यजालूना, वो जायल नहीं होंगे, यानी वो हमेशा रहेंगे। तो ला यजाल का मतलब होता है हमेशा। तम्मत, वो पूरी हुई। इट वॉज कम्प्लीटेड। तम्मा यतिम्मु तमाम, पूरा होना। ला अमला अन्ना, यकीनन मैं ज़रूर भरूंगा। डबल ताकीद है इसमें, एक लामे ताकीद और दूसरा नूने सकीला। माजी है इसका माला आ यम ला उ माला उन, भरना। ला अमला अन्ना, मैं ज़रूर भर दूंगा। नुसब्बितु, हम मजबूत रखते हैं। सब्बता युसब्बितु तस्बीत उन, मजबूत करना। ला युमिनूना, वो ईमान नहीं लाएंगे। आमना युमिनु ईमान उन, ईमान लाना। ए मालू, तुम अमल करो। अमिला या मालू अमल उन, अमल करना। ए मालू, अमल करो, फेल अमर है। वन ताजिरू भी फेल अमर है, और तुम इंतज़ार करो। इन ताज़रा यन ताजिरू इंतज़ार उन, इंतज़ार करना। युर जाऊ, लुटाया जाता है। राजा अयर जियो, रज उन, लौटाना। وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ وَإِنَّ كُلًّا لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ
انه بما يعملون خبير فاستقم كما امرت ومن تاب معك ولا تطغوا انه بما تعملون بصير ولا تركنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من اولياء ثم لا تنصرون واقم الصلاه طرفي النهار وزلفا من الليل ان الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فان الله لا يضيع اجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم اولو بقيه ينهون عن الفساد في الارض الا قليلا ممن انجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.